नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश करो कोलिंटस बीएम सिरप का रिव्यू। कोलिंटस बीएम सिरप मेडले फार्मास्यूटिकल का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। ये बहुत फेमस है। ये फेमस है अपने गुणों के कारण। ये खांसी, एक्यूट और क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकोस्पाज़्मोटिक डिसऑर्डर्स जैसे कि इसोनोफिलिया, स्मोकर्स कफ के इलाज की बेहतरीन दवा है। ये खांसी की बेहतरीन दवा है। कोलिंटस बीएम सिरप इस 100 ml की बोतल में आती है। बोतल हार्ट की शेप में है। दोस्तों, फूटने की कोई रिस्क नहीं, ईज़ी टू हैंडल और ईज़ी टू कैरी है। दोस्तों, ये लोगो देखिए यहाँ पे और एक यहाँ पे भी। ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल कोलिंटस बीएम सिरप खरीदी है। दोस्तों, ये बहुत सस्ता है। इसकी कीमत है सिर्फ 85 रुपीज़। देखते हैं इसका कंपोजिशन। इसमें टर्बुटालिन और ब्रोमेक्सिन, ये बेस्ट ब्रोंकोडायलेटर है, म्यूकोलाइटिक है। कोलिंटस बीएम सिरप सनसेट येलो कलर का है। ये बिल्कुल भी नॉसियन नहीं, फ्लेवर और टेस्ट दोनों भी एक्सीलेंट है। इसी कारण बहुत इसे पसंद करते हैं। बहुत फेमस सिरप है। ये ब्रोंकाइटिस का सही इलाज करता है। ये इसोनोफिलिया का इलाज करता है। इसोफिलिया अस्थमा के कारण व्हीजिंग, जहाँ पे सांस लेने में तकलीफ होती है, सीटी का आवाज़ आता है, सांस लेने में तकलीफ बहुत ज़्यादा हो सकती है। पेट दर्द, अतिसार, बुखार, खांसी, निशानों का होता है। दोस्तों, वज़न में गिरावट आती है। इसकी मात्रा है सिर्फ 5 ml दिन में से 3 बार भोजन के बाद। इसका साइड इफ़ेक्ट भी है, जैसे कि टैकीकार्डिया, एंग्ज़ायटी, सर दर्द, हाइपोटेंशन और हाइपोकैलेमिया। ये सामान्य है। अगर परिस्थिति ज़्यादा गंभीर हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन ईज़िली अवेलेबल है। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।